दोस्तों ये लड़का अपने मालिक का सारे तरबूजा इस गाड़ी वाले को दे देता है और ये गाड़ी वाला तरबूजा लेकर चला जाता है। फिर ये गाड़ी वाला अपने कस्टमर के पास पहुंचता है तो इसमें ये आदमी सोया होता है तो इसको उठाता है और फिर तरबूजा को काउंटिंग करता है तो इसमें पूरे 5 तरबूजे कम होते हैं। तो ये कस्टमर इस ड्राइवर को बहुत बोलता है तो ये ड्राइवर अपने आदमी को एक तमाचा देता है और बोलता है कम कैसे हो गया। तो ये बोलता है मेरे को क्या मालूम। फिर अगले दिन ये ड्राइवर ऐसे ही तरबूजा लेकर जा रहा होता है तो ये सोचता है कि आज पता लगा के रहूंगा कि ये तरबूजा गायब कहाँ हो रहा है। तो ये ड्राइवर 5 मिनट इस गाड़ी को बंद करके 2 नंबर करने चला जाता है। तभी इसका आदमी ये सारे तरबूजे बोरी में कस के इस आदमी को देने लगते हैं। फिर ये ड्राइवर देख लेता है यही सारा तरबूजा गायब कर रहा है, अभी बताता हूँ इसको। और ये ड्राइवर अपने आदमी के पास आ जाता है। तो दोस्तों ये ड्राइवर ने अपने आदमी के साथ क्या किया देखने से पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। उसके बाद ये दोनों आदमी भाग जाते हैं तो इस ड्राइवर ने अपने आदमी को बहुत मारता है।